हेलो दोस्तों, राम राम। कैसे हैं? कैसे गाड़ी लेने के लिए आया हूँ। तो पहले मैंने सोचा चलो गाड़ी लेके घर को चलता हूँ, वहाँ से सामान पैक करूँगा। गुड आफ्टरनून राम राम संतनो। राम राम जी। चलिए दोस्तों, सामान भी सब लोड कर लिया है। दोस्त भी आने वाले हैं। आ गए भाई। जय हनुमान दोस्तों, सबको राम राम। तो निकलेंगे, तैयार हो तो? हाँ भाई, फुल एडवेंचर के लिए। हाँ। तो चलते चलते आके लोकेशन पर पहुंच गए और पास में एक छोटा सा क्रिक है, पानी। जरूरत पड़ने पर जा सकते हैं। कुछ धोने वोने के लिए नीचे देख रहे हैं। ये सही प्लेस है तो? हाँ सही प्लेस है भाई। जानवर का डर नहीं है, जंगल का डर, नेचर का डर भाई, नेचर का डर। नेचर भी क्या कम डरावना होता है? थोड़ा सा नजर हटी, दुर्घटना घटी, है कि नहीं? इस तरफ नहीं जाना है ना? उस तरफ नहीं जाना भाई। ये कौन सी चिड़िया है भाई? ये क्या है? देखो, अजीब गरीब चिड़िया को लगता है। बाहर चाहिए ट्रेन ऐसे होते हैं भाई। दोस्तों, लकड़ियाँ ढूंढते ढूंढते झाड़ियों को थोड़ा ऐसे तराश रहे थे, मतलब निकाल के देख रहे थे कुछ सूखे लकड़ियाँ है कि नहीं। तो उनके अंदर फले हुए कुछ फल दिख गए। काफ़ी डेंजरस फल है ना भाई ये? हाँ भाई, इसी के बारे में ही बात कर रहे थे, पहले भी बता चुके हैं एक्चुअली। तो जिनको याद नहीं है फिर से बता दूं, बहुत ही डेंजरस फल होते हैं ये। उनमें जो छोटे छोटे, वो क्या बोलते हैं, बाल जैसे रहते हैं ना, छोटे छोटे, जैसे कि वो। और एक कीड़ा होता है ना, लग जाने पर खुजली होता है काफ़ी। ये भी काफ़ी खुजली वाला फल है। तो उड़ गया थोड़ा सा हवा में, अगर आपने हिला दिया पेड़ को, पौधों को अगर थोड़ा सा भी हिला दिया, उड़ के लग जाएगा। कुछ कुछ कच्चे हैं और कुछ कुछ तो एकदम सूख गए हैं। सूखने पर और भी डेंजरस हो जाते हैं। जरा से भी हवा अगर चलेगी इधर, हवा से उड़ते हुए आने की एकदम पूरा चांसेस है ना। हाँ भाई, नेचुरल हवा में भी। तो बारिश वाली हवा, कुछ भी हवा अगर चल जाए, अगर यहाँ पर हम रहेंगे, हमारे ऊपर गिर जाएगा, तो भाई खुजला खुजला के हालत खराब, पूरा पतला हो जाएगा। और उसका कुछ रेमेडी भी कुछ नहीं है। यहाँ पे सही रहेगा। हालांकि इसको तो बाद में जलाएंगे ना। चलो भाई, लकड़ियाँ तो हो गई, चाय में बोलो कुछ करेंगे तो रिलैक्स करेंगे ना। हाँ चलो भाई। इतने दूर इतने मेहनत से जो आए हैं, रिलैक्स नहीं करेंगे तो कैसे होगा बोलो? आखिर कैंपिंग रिलैक्सिंग के लिए तो किया जाता है। ये क्या बोल रहे हो? हाँ सच बोला भाई। जितना बजे आए, आते ही काम काम काम, बोरिंग लग रहा है मुझे भी। नहीं, नेचर में थोड़ा एंजॉय करना चाहिए। नेचर के साथ कनेक्ट होकर अच्छा लगता है। हाँ, तो भैया, चाय पियोगे या कॉफ़ी? आज तो कॉफी लगता है भाई। कॉफ़ी पियोगे? कॉफ़ी लाया नहीं भाई मैं। कॉफी लाया नहीं तो क्यों पूछ रहे हो भाई? कैंपिंग करने आए हो कि रहे हो? ऐसे ही पूछ लिया भाई, तुम्हारा राय जानने के लिए। तुम्हारा मन आजकल कहाँ रहता है? चाय को भूल गए या सिर्फ कॉफ़ी को ही याद कर रहे हो, या क्या? तुम्हारा ओपिनियन थोड़ा जानने के लिए पूछ लिया है थोड़ा। कॉफी तो लाए नहीं, एक तगड़ी वाली चाय पिला दो भाई तुम्हारा हाथ से। बना लेंगे तगड़ी वाली चाय, पूरा अदरक वदरक है ना साथ में। ये देखो, कड़क अदरक। हाँ, कॉफी तो लाए नहीं, खाली में बेकार में मेरा मूड गर्म कर दिया भाई। ये तो मेरा साथ पूरा इंसाफी हुआ भाई। इंसाफी बोल रहे हो या ना इंसाफी बोल रहे हो भाई? ना इंसाफी भाई। बहुत ना इंसाफी हो गया, साबा बोल रहे हो क्या? चलो यार, इंसाफ कर देंगे, तगड़ी वाली चाय पिला लेंगे। तुम्हारा दिमाग गर्म हो गया है, ठंडा भी जल्दी हो जाएगा ना पीने के बाद। चलो भाई, अदरक को पूरा ग्रेटिंग, ये पीस पीस क्यों कर रहे हो? ग्रेटिंग करेंगे ना इसको। कमाल आदमी हो भाई तुम भी। पहले तो बोलना था भाई, इसको पीस पीस ग्रेटिंग करने वाले थे ना हम। खाली में ये 2 पीस 3 पीस काट दिया मैंने। मतलब कॉफी के नाम पर तुम्हारा दिमाग इतना गर्म हो जाएगा, ये मैंने सोचा नहीं था भाई। अदरक को ग्रेटिंग करने की जगह पीसेस कर लोगे। अब वो आइटम में मिला देंगे बोल रहे हो क्या? हाँ, ऐसे कर देंगे, इतने अदरक तो हो जाएगा, रख दो नहीं तो। ये तो वैसे ही, ये तो
माथे वाला अदरक के पेस्ट है भाई। इसमें तो अदरक ज़्यादा नहीं रहेगा, इसी से काम चलाना पड़ेगा। थोड़ा थोड़ा मिला देंगे और क्या। पता नहीं काहे का माथा है ये, माथा है या फूटा हुआ माथा है भाई। पूरा पानी पानी रहता है भाई। पानी इतना सा रहता है, इतना प्रसाद जैसे, कुछ प्रसाद भी ज़्यादा देते हैं आजकल। बारिश वारिश की कुछ प्रेडिक्शन देखे थे क्या? बारिश का अभी रिसेंट में कुछ ऐसे प्रेडिक्शन है कि नहीं? नहीं, मैंने तो देखा नहीं था। चिड़ियों की आवाज़ सुनो भाई। ये एरिया में बहुत है, नेचुरल वाइल्ड प्लेसेस पर ऐसे होते हैं काफ़ी। ये भालू बहुत तंग करने लगे भाई आजकल हमारे इलाके में, काफ़ी घूमते रहते हैं। न्यूज़पेपर में आए दिन खबर आते रहते हैं। मैंने बीच में देखा था भालू ने अटैक कर लिया बीच में। जल्दी जल्दी अंधेरा भी हो गया, देखो यार। आज ये ठंडी थोड़ा लग रहा है, थोड़ी थोड़ी रात को जैकेट पहनने की जरूरत पड़ेगी शायद। पीछे थोड़ा क्री है ना, इसलिए थोड़ा रात में ठंडा होगा लगता है ना भाई, तगड़ी वाली चाय। दिमाग ठंडा हो गया तो अभी बढ़िया भाई। नहीं, हमारे एरिया में तो कॉफ़ी कम लोग पीते हैं भाई। पीते हैं, यहाँ पर भी कॉफ़ी की खेती होता है ना। कॉफ़ी प्लांट सब है कि नहीं यहाँ पे? कॉफ़ी तो यहाँ पे, अरे तुमको पता नहीं, कोरापुट कॉफ़ी के नाम से कोरापुट कॉफ़ी बोलते हैं। अमेजोन में आजकल गया है, वो अमेरिका तक चला गया है भाई। कोरापुट कॉफ़ी बीच में खबर, वो न्यूज़ में पढ़ रहा था पेपर में, अमेरिका में सेलिंग हो गया जाके कोरापुट कॉफ़ी के ब्रांडिंग नेम से। मैं यहाँ पे रहता हूँ, मुझे पता नहीं भाई। देखो। वैसे आज क्या बनाने के प्लानिंग है भाई? आज बनाने के मूड में है चिकन टिक्का मसाला। जैसे प्रॉपर रेसिपी में बनाते हैं ना, वैसे एक रेसिपी देख के आया हूँ, ट्राई करेंगे आज। चिकन टिक्का मसाला बनाएंगे आज नए तरीके से ना, या पुराने तरीके से? नहीं भाई, वो नए तरीके को ताला मार दो थोड़ा। नॉर्मल तरीके से बनाएंगे, ठीक है। चाय के साथ स्नैक्स भी था यार, टेढ़े मेढ़े बिंगो के, थोड़ा ट्राई करो। स्नैक्स भी हो जाएगा, अच्छा लगेगा। बढ़िया लगेगा भाई ये तो, क्योंकि आटा भी लगाना है ना, वो भी काफ़ी टाइम टेकिंग काम है। आज तो बच जाएंगे रात के 12, मुझे लगता है ये सब काम खत्म करते करते। हो जाएगा भाई, आज पूरा तगड़ी वाला काम है भाई। बहुत। चलिए दोस्तों, तैयार है चिकन टिक्का मसाला बनाने के लिए। वैसे बता दूं, घर से जब लाए थे ना, थोड़ा सा हल्दी डाल दिया था ताकि ख़राब ना हो ज़्यादा टाइम रहने से भी, क्योंकि यहाँ पे आके कैंपिंग सेटअप करने पर भी थोड़ा टाइम टेकिंग हो जाता है। और तरीका भी है, आप नमक से भी धो सकते हो इसको, बदबू वगैरह कुछ भी चली जाएगी अगर ज़्यादा देर रखना हो तो। इसका मतलब हल्दी हम इसमें नहीं डालेंगे आज, ठीक है? नहीं तो हल्दी हम डालते। अभी सबसे पहले ना दही डाल लेते हैं। अब मैं मिला रहा हूँ थोड़ा सा मसाला पाउडर, गरम मसाला आप मिला सकते हैं। करीब 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाएंगे। और बता दूं, इसमें कश्मीरी लाल मिर्च और नॉर्मल वाला मिक्स होके है। इसमें थोड़ा ब्लैक पेपर भी डलता है, नमक भी थोड़ा सा डाल देंगे। 1 चम्मच करीब धनिया पाउडर भी डालना होता है, और आधा चम्मच करीब जीरा पाउडर भी डालना होता है। तो चलो, उस टाइम तुमने जो अदरक काट लिए थे पहले, तो वो ही डाल देता हूँ थोड़ा। निचोड़ लो तो थोड़ा, पूरे एकदम से। और भी है, भूनते वक्त थोड़ा भी डालना पड़ेगा भाई। हो गया भाई? हाँ हो गया भाई, पूरा मस्त से मिल गया। देखो बढ़िया बन गया। अभी इसको आधा घंटा रख देंगे मैरिनेट करके, ठीक है? हाँ ठीक है भाई। टमाटर लगा लो। मैं ये प्याज वगैरह जितना ब्लेंडिंग करना है ये सब कर लेता हूँ। ठीक है भाई। आज भी 2 तरह का ब्लेंडर है, मैनुअल ब्लेंडर से प्याज को ब्लेंड करना है, टमाटर का पेस्ट बनाना है। ये इसमें इलेक्ट्रिक में कर लूँगा, बैटरी ऑपरेटेड में। मुझे थोड़ा नमक भी चाहिए भाई। आटे में नमक डालता है, याद रहता है तुम्हें आजकल? पहले भूल जाया करते थे।
आजकल और पुराने जमाने है क्या भाई? मैं तो डाल दो क्या? हाँ डालो भाई। जैसे नेचर में कुकिंग करने का माहौल बढ़िया है तो हाँ मस्त है भाई। माहौल जम रहा है तो पूरा। किस्मत होती है तो ये से मिलती है भाई, नेचर में काम करना। बिल्कुल, ये भी सही बात है। हालांकि रिस्की भी होता है, एक्सपीरियंस ना हो तो भी ऐसे निकल के नहीं जाना चाहिए अचानक से जंगल को। अगर आप भी कैंपिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल कीजिएगा, लेकिन पहले पहले थोड़ा आसपास एरिया में देख के संभल के, ज़्यादा रिस्क ना लेके, खास करके अगर फैमिली कैंपिंग वगैरह करते हो तो। नहीं तो ऐसे रिस्की एरिया में जाएंगे, एक्सपीरियंस नहीं होगा तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है कि नहीं? हाँ भाई, हमको थोड़ा एक्सपीरियंस है तो इसलिए क्योंकि हम भी कई सारे प्रॉब्लम झेल के आ चुके हैं ऑलरेडी 4-5 सालों से, इसलिए वो 4-5 सालों का तजुर्बा हमारे साथ है कि नहीं? कैसे कैसे बिजली बारिश में क्या क्या झेला है ये हम ही को पता है। नए नए में जब कैंपिंग किया करते थे, वो तूफान याद है? तो वो तो बड़ा वाला घर वाला टेंट हिल रहा था, बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं था उस टाइम पे। हाँ भाई, समर में फैमिली करने से चलेगा भाई। हाँ देखो भाई, थोड़ा सॉफ्ट डो लगाना है, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मत बना देना। ये मैनुअल ब्लेंडर में प्याज को थोड़ा बारीक काटना चाहिए ना, इसको छोटे छोटे पीसेस कर लेता हूँ, पेस्ट नहीं बनाऊंगा मैं। हो जाएगा भाई, ज़्यादा छोटे भी नहीं करना होगा, इसे बारीक कटे हुए ही चाहिए थे। बारीक काटने के लिए ये बढ़िया है ना। रोटी आज कच्चा खवा गए या पका के खवा गए बोलो? ये तुम्हारे ऊपर है भाई, तुम कैसे बनाते हो। तब तुम मुझको जिद करोगे, नहीं नहीं निकल तो ज़्यादा मत जलाओ, तो कच्चे रोटी ही खाओगे। मुझे सही से अगर पकाने दोगे तुम तो मुझे क्या है, मैं बना लूँगा। बाकी कैमरा संभालने के लिए कैमरामैन भी बुलाना, नहीं तो मेरे ऊपर ही सब छोड़ दोगे। कैमरा भी तुम ही संभालो, रोटी भी तुम ही पकाओ, तो जो होना होगा हो जाएगा भाई। अकेले कैसे कर पाऊँगा बोलो? हाँ वो भी सही बात है भाई। इधर कैमरा सेट करूँ, लाइट सेट करूँ, या रोटी को संभालूँ? किस किस को संभालूँ बोलो? उस दिन ऐसे हो गया था ना, तुम एक एक बेल के दे रहे थे मुझे, मैं इधर कैमरा सेट कर रहा हूँ, लाइट सेट कर रहा हूँ, रोटी डाल रहा हूँ, फिर कैमरा दूर ले रहा हूँ, लाइट दूर ले रहा हूँ, फिर रोटी ला रहा हूँ, तो कैसे मैनेज होगा बोलो? गड़बड़ होगा कि नहीं? अब पेस्ट बना लो इसमें। बना लो भाई। मुझे एक आइडिया सूझा, ऐसे धीरे धीरे ऐसे थोड़ा ये तिरछा करके अंदर घुसा रहा हूँ, नहीं तो ये ब्लेड में लग जाता है ना, फिर घूमता नहीं। आराम से ऐसे घुमा के हिला हिला के मिलाऊंगा तो हो जाएगा मेरे ख्याल से। पानी भी नहीं डालना पड़ेगा। हाँ ठीक है, धीरे धीरे सीख रहे हो भाई। इस्तेमाल नहीं किया था ना ये चीज़, करते करते ही थोड़ा आइडिया होता है धीरे धीरे। खुद आइडिया निकालते हो क्या भाभी जी आइडिया देते हैं भाई? खुद का आइडिया है भाई, इस्तेमाल तो हम ही करते हैं ना इधर, है? और कौन आइडिया देगा? कमाल करते हो भाई, क्या शक करते रहते हो भाई तुम भी मेरे काबिलियत पर। हाँ हो गया। सिग्नल दे दिया मतलब हो गया। क्या सॉफ्ट डो बना है भाई, लगता है तो हाँ भाई हो गया। बढ़िया हो गया। क्या सॉफ्ट डो है भाई, मज़ा आ गया। हाँ हो गया भाई। तो आग जला लेता हूँ मैं। हाँ जला लो। ज़्यादा टाइम रहता है तो अच्छा डो भी बनता है, अच्छा रोटी भी बनता है ना। बढ़िया आग हो रहा है भाई। हो रहा है तो मस्त गर्मी लग रही है, वार्म लग रहा है, मतलब अच्छा लग रहा है। थोड़ी थोड़ी ठंडी लग रही थी ना, बढ़िया लग रहा है आग के पास। मैं थोड़ा बना रहा हूँ आग इधर अच्छी तरह से। हाँ बना लो भाई। अंगार थोड़े हो जाए तो रोटियां भी अच्छे से बन पाएंगी ना। तुम्हारा बेलना हो रहा है तो पूरा सही में हो गया है भाई। तो आज कौन से राज्य का मैप बनाने वाले हो या पृथ्वी बनाओगे? नहीं भाई, धीरे धीरे मेरा भी हो रहा है ना। कभी और हर बार और गलती होगा क्या भाई? हाँ पहले पहले ऐसा होता था, आजकल पूरा हो जा रहा है। ये भी सही है। देखो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है ना, साइज हो रहा है भाई देखो। हाँ साइज तो हो रहा है लगता है, इतना भी टेढ़ा मेढ़ा नहीं है।
मैं थोड़ा थोड़ा ट्राई तो टेढ़ा मेढ़ा तो होगा भाई, ये तो मशीन नहीं है ना, थोड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाए तो मैनेज कर देना भाई। ये कि मैं खा के तो पेट में ही जाना है, टेढ़ा बेढ़ा हो सीधा हो उससे क्या फर्क पड़ता है। क्योंकि आज भी बेंगू टेढ़े मेढ़े खाया है ना, इसलिए रोटी भी थोड़ा टेढ़े मेढ़े होगा। इतना भी टेढ़े मेढ़े मत बनाना भाई बिंगो की तरह नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। कोशिश कर रहा हूँ, हो जाएगा। थोड़ा पतला रखूँगा ना या मोटा रखूँगा भाई? हाँ मीडियम रखो, ज़्यादा पतला नहीं ज़्यादा मोटा नहीं। हाँ वो हमारा पेन बेटा लो हो गया। हो गया। चलो भाई हो जाए अच्छे से पहला रोटी। अरे भैया एक और चीज, वो देखना स्पैचुला थोड़ा उधर है क्या उल्टाने के लिए स्पैचुला। अब डाल देंगे आग में। क्या फूला, देखो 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 मस्त फूला। अब वो दे दो भाई, वो क्लैंप क्लैंप। नहीं हो बुलाओ, उसमें चिकन बनाएंगे ना। बैठ बैठ के पैर भी दुख गया भाई। हाँ थोड़ा टहल लो इधर उधर बीच बीच में। हो रहा है तो हो रहा है भाई। हाँ। अब हो जाएगा, फटाक से उल्टाना पड़ेगा नहीं तो जलेगा। ये जाली भी इसको तोड़ दे रहा है, इसीलिए फूल नहीं रहा है भाई। ये बढ़िया फूला। मैंने एक टेक्निक लगाया जानते हो, पहले जब तक इसका पानी ख़त्म नहीं होता तब तक उस पैन में पकाया। जब तक उसका कच्चापन नहीं निकल गया तब तक पैन में अच्छे से पकाया। फिर उसके बाद इसको निकाल के जब इसमें रखा तो बढ़िया से पका फूला भाई। ये सॉलिड पका अभी है ना। धीरे धीरे सीख रहे हो गया। देखो अब अंगार है ना, अंगार के ऊपर पकाऊंगा। देखो क्या बढ़िया फूल रहे, देख रहे हो, देखो अंगार के ऊपर पकाओगे ऐसे फूलेगा रोटी है कि नहीं। हाँ भाई, मजा आ रहा है तो ये फूला फूला बैलून जैसा रोटी। हाँ भाई बढ़िया, आज तो पूरा जादू ही जादू भाई। नहीं मुझे भी पकाने पर भी मजा आ रहा है। जैसे काम सफल होता है ना, अच्छा लगता है भाई करने में। तारे को भी नीचे उतरा दूंगा जानते हो। ये मत करना भाई, पृथ्वी जल जाएगा तारे को नीचे उतार दोगे तो। ऐसे ही ढापा मार दे रहा हूँ भाई, तारे को कौन नहीं उतर सकता है। कमाल के ढापा मार रहे तो आजकल तुम ढापेबाज हो गए हो लगता है आजकल तुम। बोलने में क्या हर्जी है भाई। पहले तो इतने ढापेबाज नहीं हुआ करते थे, आज कैसे आजकल। मेरा बस जले तो पहाड़ के मैं कांधे में उठा दूंगा भाई। हाँ हाँ, अच्छा भाई तुम्हारा बस नहीं चल रहा है, नहीं तो ये सब गड़बड़ काम भी हो जाता। अरे अरे कीड़ा कीड़ा रे, क्या यार पेन में आके कीड़े गिर जाते हैं। तो आजकल हमारा एरिया का एक गाना पूरा पूरा फेमस में चल रहा है भाई। क्या क्या छी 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 रे नौनी बोल रहे हो क्या। हाँ भाई, वो तो चारों तरफ आजकल वायरल चल रहा है भाई। बहुत पुराना गाना था वो। हमारे एरिया गीत इतना फेमस होगा मुझे भी पता नहीं था भाई। हाँ कभी कभी हो जाता है, पुरानी पुरानी गाने भी निकल आते हैं कभी कभी। पूरा मन को पूरा ताज़ा कर देती है भाई। हाँ देखो देखो क्या फूल रहा है, देखो देखो, वाह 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 वाह,
गजब भाई गजब, ये हुई ना बात। हो गया, इसको अभी अंगार में पकाएंगे ना। देखो मस्त फूलेगा, देखा। ये आग हो जाएगा तो जल जाएगा। ये आग नहीं करना है, इसे अंगारों में पकाओगे एकदम सॉलिड। देख रहे हो कैसे बलून जैसा फूला। बढ़िया है भाई ये तो। चलो भाई रोटियां तो हो गई, अब जला लो आग। ये पैन बिठा देंगे, वो चिकन टिक्का बना लेंगे ना अभी। हाँ मेरे आग हो गया लेकिन। अच्छा लग रहा है आग के पास। इतना ठंड नहीं है, जैकेट पहनने की जरूरत नहीं, लेकिन आग के पास अच्छा लग रहा है। चलो भाई चिकन टिक्का बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसमें ऐड करेंगे बटर। सबसे पहले बटर, और रेसिपी के हिसाब से मैंने देखा था इसके साथ थोड़ा सा तेल भी डलता है। गरम हो गया तो हो जाएगा। देखो भाई काफ़ी देर से चिकन मैरिनेट करके रखा था, ऐसे है। अब इसको पकाना स्टार्ट करेंगे। गरम हो गया तो ये एक एक करके सजा के ऐसे रख लेना है। एकदम थोड़ा तेज आंच पे पकाना होता है, जब तक ये चिकन में से पानी पूरा सूख नहीं जाते। पक रहा है तो बढ़िया, मस्त है भाई। चिकन का पानी निकल रहा है। हाँ पानी निकलेगा, सूखेगा भी। अभी सुना ना भाई, उस गीदड़ और सियार वगैरह चिल्ला रहे थे। नहीं सकते भाई, थोड़ा थोड़ा नज़र मारते रहो। ये नहीं सकते, चिकन का खुशबू सुन के। चिकन पका रहे हैं वो भी जंगल में भाई, पता नहीं भालू वगैरह भी आ सकते हैं यहाँ पर। थोड़ा थोड़ा बीच बीच से ऐसे नज़र मारना ही सही रहेगा। सही है भाई, सही है। ठीक है। नहीं भाई पकेगा, और भी बहुत पकेगा। ये पानी पूरा सूखेगा ना। ये पानी सूखेगा। पानी भी धीरे धीरे सूख गया लगता है। सूख गया, अभी धीमी आग ही चाहिए, ज़्यादा आग हो जाएगा तो जल जाएगा अभी। लेकिन जलना भी चाहिए, नहीं तो टिक्का कैसे होगा। थोड़ा जलेगा तो ही टिक्का होगा। ये निकाल देंगे अभी, हो गया लगता है। निकाल दो भाई। इसमें दालचीनी, काली मिर्च, छोटा सा तेज पत्ता, 2 इलायची, थोड़ा सा जीरा भी, ये खड़े मसाले सब थोड़ा क्या करना चाहिए, चटकना चाहिए भाई। खड़े मसाले चटक गए, अब डाल देंगे प्याज। प्याज को लेकिन अच्छी तरह से भुनना है, थोड़ा भूनते रहना है क्या भाई? हाँ थोड़ा कलर आने तक। अब डाल दूंगा टमाटर प्यूरी। सूखे मसाले मिला लेंगे इसमें ही। धनिया पाउडर से स्टार्ट कर रहा हूँ। थोड़ा सा हल्दी डालना है, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, मसाला पाउडर, आखिर में नमक। थोड़ा सा नमक देगा। पहले तो डला हुआ है ना। उसमें भी डला हुआ है। भूनते हैं अच्छी तरह से। थोड़ा पानी चाहिए भैया। देखो भाई मसालों से तेल छूट रहा है ना अभी, इसका मतलब
ये भुन गया। अभी इसमें करीब आधा कप पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए, और इसमें अब डाल देंगे ये चिकन। अब इसको धीमी आंच में थोड़ा ऐसे दम कर लेंगे भाई, थोड़ी देर के लिए। ठीक है, ठीक है भाई। हो गया भाई। अब बस ये थोड़ा दम हो जाए, पक जाए, उसके बाद निकाल लेना है। और ये जो बॉटल क्लीनर दिया था ना इस इंस्टा कप्पा के साथ, इसी के साथ क्लीन कर लेंगे। तुम्हारा क्या धनिया पता चल रहा है? हाँ भाई। इसके अंदर का बढ़िया साफ हो रहा है भाई, कम आ गया ये देखो। हाँ है कि नहीं? हाँ, बढ़िया ग्रेवी हो गया। सही टाइम में डाल देते हैं धनिया पत्ते भी ऊपर से, जैसे कसूरी मेथी को ऊपर से थोड़ा क्रश करके डाल देना है। आ गया ना बढ़िया टेक्सचर? मस्त आ गया भाई। रेडी है भाई चिकन टिक्का मसाला। इधर रोटी प्लेट्स रेडी है, परोस लो भाई। रहा नहीं जा रहा है ना अभी, परस लो भाई। रोटियां भी बढ़िया बढ़िया है ना? बढ़िया। मस्त है भाई। तो शुरू करेंगे भैया? हाँ भाई, मैं तो रोटी को बिना हाथ लगाए ऐसे डायरेक्ट कटा जाओगे? थोड़ा सा चिकन ग्रेवी में से ट्राई कर रहा हूँ तो देखो भाई क्या हुआ है। उंगलियां चाट के उंगलियां खा जाओगे भाई। देखो देखते हैं भाई क्या हुआ है। क्या जबरदस्त टेस्ट। ऐसा टिक्का मसाला टेस्ट हमने तो कभी नहीं बनाया था भाई। होटल की बात मैं नहीं कह सकता, हमने कभी नहीं बनाया था चिकन, अभी तक मैंने चखा नहीं। मस्त है। वाह, मानना पड़ेगा भाई, सॉलिड भाई। आज का टेक्निक बढ़िया काम आया। थोड़ा सा चिकन रोटी के साथ ऐसे लपेट कर, थोड़ा सा चिकन ग्रेवी के साथ मिलाकर, गजब भाई गजब। होप आपको भी अच्छा लगा होगा। हाँ, जो क्रीम के बारे में बोल रहे थे ना, इसमें एक्चुअली क्रीम भी डलता है। हमने आज इसमें क्रीम नहीं डाला क्योंकि एक एक करके तरीके अपनाएंगे ना, कोशिश करेंगे। ये तरीके से एक बार कोशिश कर लिया, नेक्स्ट टाइम कभी बनाएंगे उसमें क्रीम डाल के कोशिश करेंगे। उसमें थोड़ा थोड़ा बदलाव ला के, चेंजेस ला के थोड़ा थोड़ा एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। सॉलिड लुक भाई, ट्राई करो तो। देखने वाला मैं था हूँ भाई। मिर्ची आ गया भाई। मिर्ची मजे क्या लोगे, मिर्ची खा लिए बोलोगे? काली मिर्च है क्या? काली मिर्ची लग रहा है भाई। वो गोटा वाला था ना। हाँ हाँ हाँ, राउंड राउंड वाला चलेगा भाई। चिकन के साथ उसका भी मजा ले लो, कमाल हो गया भाई। टेस्ट तो जबरदस्त है भाई। जबरदस्त है तो। जबरदस्त भाई। मेरे में क्या चीज दिख रहा है? भाई तुम्हारा जुबान में आया, मेरे को खांसी हो गया भाई। ये कमाल हो गया भाई। मेरे में निकल रहा है दालचीनी खांसी तुमको। आसपास तो टोच मार के देख लिया भाई। वो पहाड़ी के ऊपर से बीच में से कुछ आवाज मैंने भी सुना, उसको सुनाई दिया था ना 2 बार। थोड़ा केयरफुल रहेंगे, ठीक है। बाकी खाना पीना तो हो गया जबरदस्त। चिकन टिक्का मसाला सॉलिड था, बहुत मज़ा आया। होप करते हैं आपको भी मज़ा आया होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपना ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। बाकी लाइट वाइट बुझा देंगे, सो जाएंगे। हाँ भाई, पेट भर गया तो पूरा एकदम मस्त पेट भर गया भाई रोटी के साथ। आज का चिकन टिक्का मसाला।
कमाल हो गया भाई। हाँ भाई। बाकी देखिए अंदर तो वार्म है, इतनी ठंड अभी है नहीं। हाँ जब अर्ली मॉर्निंग एकदम 3 बजे ऐसे कुछ थोड़ी थोड़ी ठंडी लगती है, तब स्लीपिंग बैग या फिर ऐसे शॉल की ज़रूरत पड़ती है। फिलहाल के लिए मैंने भी नाम के लिए बस स्लीपिंग बैग डाला हुआ है इधर, इसके ऊपर ही सो जाऊंगा। देखते हैं रात को, ठीक है। बंद करेंगे सब भाई। हाँ सो जाओ भाई। तो ये रहना देते थे। हाँ वो बेड लाइट की तरह रहने देते हैं, एक लाइट ऐसे पास में रखते हैं रात को उठने के लिए, ठीक है सर के पास, ठीक है। तो गुड नाइट दोस्तों। गुड नाइट दोस्तों, सो जाओ भाई, गुड नाइट। कंफर्टेबल है तो भाई। हाँ भाई।